ready steady get go guys. Hybrid with extra follow exhaust. चलो गाइस कमेंट करो आप लोगों ने कुछ नोटिस किया है इस मीटर पे, स्टार्टिंग के ब्लॉक पे और एंड के ब्लॉक पे। अभी भाई बताओ क्या नोटिस किया हो इस मीटर पे भाई। यहाँ पर जो भाई कमेंट में बता देगा भाई उसके लिए चलो मेरी तरफ से गिफ्ट है। इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट भाई उसको रिप्लाई देके मैं गिफ्ट दूंगा पक्का। सो वी आर वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हार्टलेस मोटो ब्लॉग। आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे नए से ब्लॉग वीडियो में गाइस। तो कैसी लग रही है अपनी NS20। तो अभी हम लोग हैं बोकारो मॉल के पार्किंग में और अभी हम लोग जा रहे हैं अपने घर। तो चलते राइड करते हुए, ठीक है। तो न्यू टेक्नोलॉजी है गाइस। तेरो इधर मीटर है, इधर मीटर नहीं है, अपना टेक्नोलॉजी है। तो साउंड गाइस, चलो चलते हैं यहाँ से। तो आज का राइड तो भाई हमारे लिए हाइपर राइड रहेगा। ओ भाई यार ये सायरन क्यों बजने लगता है सब कार का, इतना वाइब्रेशन देता है क्या। लिखा हुआ है। चलो गाइस यहाँ डॉगी अब दौड़ाने वाला है और होगा तो दौड़ाएगा जरूर। और ये आया कैसे दौड़ाएगा, 160 स्पीड निकालेगा गाइस। चेक करो बोकारो मॉल है गाइस। तो रेडी सेटिंग गेटिंग गो गाइस। हाइब्रिड विद एक्स्ट्रा फॉलो एग्जॉस्ट। भाई साहब जो भाई बचता नहीं है फुल RPM में। कैसा लग रहा है गाइस और बताओ। जाने देते, जाइए जाइए आप ही लोग जाइए गाइस, क्योंकि हम तो और उड़ा के जाने वाला आदमी है ना। और ये जंप हो गया गाइस। गाइस रास्ते में भाई क्या साउंड दे रहा है गाइस। तो आप सभी लोग के लिए भाई एक मिनी सब लोग गाइस ये
चलो गाइस कमेंट करो आप लोगों ने कुछ नोटिस किया है इस मीटर पे, स्टार्टिंग के ब्लॉक पे और एंड के ब्लॉक पे। अभी भाई बताओ क्या नोटिस किया हो इस मीटर पे भाई। यहाँ पर जो भाई कमेंट करके बता देगा भाई उसके लिए चलो मेरी तरफ से गिफ्ट है। इंस्टाग्राम पे टाइप भाई उसको रिप्लाई देके मैं गिफ्ट दूंगा पक्का। छोटा सा गिफ्ट रहेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं है भाई, ठीक है। ऐसा फ्लेम निकल रहा है यार, कोई सिस्टम का था, यही तो मुझे यार। माइलेज पूरी चल जाती है तेल लेने के लिए सच में पेट्रोल ख़त्म करने के लिए चल जाती है, और मज़े जो आते हैं भाई वो नेक्स्ट लेवल आते हैं। भाई कैसा लगा मिनी सब लोग गाइस, ज़्यादा बड़ा तो नहीं होगा, बस ये हाइपर राइड ब्लॉग एज ए कंटेंट गाइस। तो अपने ब्लॉग पे यही सब भाई, आप लोग ज़्यादा सपोर्ट दिखाते हो। हाइपर राइड, स्पीड राइड, फुल टोटल एग्जॉस्ट राइड, भाई साहब क्या चाहते हो, मतलब क्या चाहते हो, क्या कहीं जाके ठुक ठुका के निपट लो, मतलब बता दो मेरे को यार। खैर कोई बात नहीं, जो चाहते हो भाई तुम लोगों को वो मैं दूंगा। स्टार्टिंग से यही आप लोग सपोर्ट दिखाओ। तो अभी क्या है गाइस, फिलहाल मोहल्ला में तो स्पीड निकल नहीं सकते हैं भाई, किसी लौंडे ने नहीं या फिर उसके लौंडे के पप्पे जी ने भाई घर पे कंप्लेन कर दिया मेरे बाबूजी को, आपका बेटा मेरे घर से 80 की स्पीड से निकलता है, इधर जानवर उनवर कोई होगा तो भाई ठुक ठुका आ जाएगा। अरे भाई ठुक ठुक आ जाने दो ना यार, क्यों इस ज़िंदगी में कुछ रखा है। सपोर्ट तो मुझे वैसे ही मिल नहीं रहा है, उड़ता मैं ऐसे ही भी रहा हूँ, उड़ जाने दो। खैर कोई बात नहीं, चलो तब भी एक बार कंप्लेन हो रही घर जाए। कंप्लेन जाए तो जाए, नवा भी ना जाए। बड़ा हरामी हो बेटा। यस, अभी आगे कुत्ता होगा, देखना भूकेगा इस पक्का, वहाँ का भूख भूख। भूख साले भूखता क्यों नहीं भूख दिया, देखा नहीं। ये भाई अच्छा वाला देखो, एकदम शांति से शेर भी सा बेटा भाई, भूखे है क्या ना। तो ये अपना एग्जॉस्ट लवर है, ठीक है, इसको मैं हमेशा पसंद करता हूँ। नहीं आज ये रिलैक्स है, जानता है कि नहीं ठोकेगा। कौन है? योगेश भाई के साथ प्रेम बहुत ज़्यादा है हमको, ठीक है भाई। जिस गली से निकल रहा है उसका गाड़ी का हॉर्न नहीं स्टार्ट हो जा रहा है, पिक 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 पिक। तो हम लोग अपने घर पहुंच चुके हैं, गली नंबर 716 8605 हाउस नंबर। स्कूल में पढ़ा लिखा आड़ी बड़ी स्कूल से। तो थैंक फॉर वॉचिंग माई वीडियो गाइज, लव यू, सी यू, टाटा बाय बाय। फिर मिलते हैं नए से नाइट हाइपर राइड के साथ, ठीक है।